हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल मिक्सविटफन। गाइस, मैं आज आपके वीडियो में बताने वाला हूँ MP3 डायरेक्ट कैसे डाउनलोड करें। और गाइस, अगर कोई भी रिंगटोन भी आप डाउनलोड करना चाहते हैं सीधे अपने गैलरी में, तो उसे आपको कैसे डाउनलोड करना है, तो आज के वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ। और वीडियो के साथ आप बने रहिएगा, वीडियो को थोड़ा भी स्किप मत करिएगा। अगर आप यूट्यूब से कोई भी म्यूज़िक डाउनलोड करते हैं वीडियो में, तो आपके यूट्यूब ऐप में ही सेव रहता है, सीधे आपके गैलरी में नहीं आता है। तो उसे सीधे आपके अपने गैलरी में कैसे डाउनलोड करना है, आज के वीडियो में ही बताने वाला हूँ। और अगर आप वीडियो को डायरेक्ट MP3 में डाउनलोड करना चाहते हैं, वो भी सीधे आपके गैलरी में सेव हो, तो गाइस इसे कैसे डाउनलोड करना है वो भी आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो गाइस, एक ही मेथड है, सीधे आपको ऐसे डाउनलोड हो जाएगा। तो गाइस, वीडियो के साथ बने रहिएगा और वीडियो को स्किप मत करिएगा। और बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है गाइस। तो गाइस, अगर चैनल पर नए होगा तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा, और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए गाइस, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और गाइस, आपको क्या करना होगा, एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना होगा जिसका नाम है videodor। तो गाइस, इसे डाउनलोड करने कैसे करना है वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो गाइस, सबसे पहले मैं इस एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद गाइस, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइस, आप ऊपर देख सकते हैं यहाँ पे कुछ ऑप्शन दे रहा है, यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, वोट। तो गाइस, यहाँ पे सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि आपको यूट्यूब से डाउनलोड करना है। तो गाइस, यहाँ पे आप सीधे अपने यूट्यूब का जो भी वीडियो है सीधे आप यहाँ से देख सकते हैं, डायरेक्ट यूट्यूब ओपन करके। तो गाइस, यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है। तो गाइस, अगर चाहते हैं इस ऑप्शन से ही देखें, या नहीं तो गाइस अगर ऊपर सर्च करते हैं तो गाइस यूट्यूब का जो भी वीडियो होगा यहाँ पे आपको दिखा देगा। तो जैसे गाइस मैंने बताया आपको रिंगटोन डाउनलोड करना है, वो भी MP3 में डायरेक्ट कन्वर्ट करके। तो गाइस, आपको उसे कैसे डाउनलोड करना है, तो गाइस क्या करना है, आपको ऊपर यहाँ पे जो भी म्यूजिक हो या वीडियो आपको सर्च कर लेना है। जैसे गाइस, मैंने यहाँ पे सर्च करके रखा है पहले से सचेत परंपरा। जैसे गाइस, जो भी आपको लेना हो आप ले सकते हैं, ऑडियो वीडियो आप उसे सीधे डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, जो भी डाउनलोड करना है आपको उसको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस, आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको एक डाउनलोडिंग का ऑप्शन दिख रहा है। उसके बाद गाइस, यहाँ पे नीचे देखेंगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे, जो लिखा है गाइस ऑडियो डाउनलोड लिंक्स। और गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है वीडियो डाउनलोड लिंक्स। तो गाइस, यहाँ पे आप वीडियो और ऑडियो दोनों डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे गाइस, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ डाउनलोडिंग के लिए, तो स्टार्ट डाउनलोडिंग ऑप्शन आ गया। आपको इस पर क्लिक करके ऐसे डाउनलोड कर लेना है। गाइस, बहुत ही सिंपल एप्लीकेशन है, बहुत ही मस्त एप्लीकेशन है। तो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं डाउनलोडिंग हो रहा है कि नहीं। और गाइस, यहाँ पे मैं बहुत पहले से ही बहुत सारे म्यूज़िक यहाँ पे पहले मैं डाउनलोड करके रखा हुआ हूँ। तो गाइस, आप देख सकते हैं यहाँ से डाउनलोड हो गया। और गाइस, इसके बाद मैं पहले आपको दिखा दूँ कि ये मैक्स प्लेयर में भी शो कर रहा है यहाँ पे। तो गाइस, आपको अपना मैक्स प्लेयर ओपन करना है, आपको पीछे से स्क्रॉल करके नीचे आना है। तो गाइस, यहाँ पे देख सकते हैं नीचे नोटिफिकेशन दिखा रहा होगा videodor, यहाँ पे आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये कहाँ गया। तो गाइस, यहाँ पे मीरा के प्रभु गिरधर नागर यहाँ पे रिंगटोन जो है गाइस, मैंने इसे डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो गाइस, इसे आप ऑडियो में डायरेक्ट अपने मैक्स प्लेयर में या अपने सीधे गैलरी में डाउनलोड करके आप यहाँ से इसे अपने रिंगटोन में सेव कर सकते हैं। तो गाइस, मैंने यही रिंगटोन पहले से सेव करके रखा हुआ है। गाइस, बहुत ही मस्त एप्लीकेशन है। और गाइस, यहाँ से आप जो भी वीडियो यूट्यूब का डाउनलोड करना चाहते हैं सीधे यूट्यूब से यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस, मैं आपको बैक आता हूँ और भी फीचर इसमें का जो भी है आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा व्यू वाल का ऑप्शन दिया है। तो इस पर क्लिक करके जाए गाइस, जितने भी साइट दिए हुए हैं यहाँ पे आप उस सारे साइट से वीडियो ऑडियो जो भी डाउनलोड करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, कुछ भी गाइस यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे गाइस हॉटस्टार का भी दिया हुआ है, तो गाइस उसे भी यहाँ से वॉच कर सकते हैं। और वीडियो गाइस डाउनलोडिंग का भी ऑप्शन देता है। तो यहाँ पे बहुत सारे भी एप्लीकेशन है गाइस। तो गाइस, फिर से बैक आता हूँ और कुछ भी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे जैसे गाइस, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है म्यूज़िक का। यहाँ पे डायरेक्ट म्यूज़िक का जो प्लेलिस्ट है गाइस यहाँ पे क्रिएट कर देता है। ये स्पोर्ट का भी देख सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद गेमिंग का है गाइस, बहुत सारे हैं यहाँ पे। यहाँ पे जितने भी यूट्यूब पे लाइव वीडियो आता है गाइस, जो भी लाइव होते हैं गाइस, डायरेक्ट यहाँ पे शो कर देगा जो भी लाइव हैं यहाँ से। तो गाइस, उसे भी आप देख सकते हैं। नहीं तो जो अभी आपका यहाँ पे ट्रेंडिंग है गाइस, जैसे जो भी नया न्यूज़ आता है तुरंत का अपलोडिंग का गाइस, करंटली वहाँ पे ये शो करता है। गाइस, बहुत ही मस्त एप्लीकेशन है गाइस, इसे यूज़ ज़रूर करिएगा। और गाइस, इसे आपको डाउनलोड कैसे करना है, तो गाइस मैंने इसका लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो गाइस, आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। नहीं तो गाइस, आपको गूगल पे जाना है, गूगल पे जाके आपको सर्च करना है यहाँ पे videodor। यहाँ पे आपको सर्च बार में टाइप कर लेना है यहाँ पे videodor, videodor।
वीडियो डॉर यहाँ पे सर्च कर लेंगे तो गाइस यहाँ पे आपको दिखा देगा। तो जैसे वीडियो डॉर कोई भी एप्लीकेशन आप से इसमें से आप ले सकते हैं कोई भी वेबसाइट पे जाके। तो गाइस फर्स्ट पे ही दिखा दे रहा है www.videodor.com। तो गाइस यहाँ से भी आप इसे सीधे डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइस वहाँ पे लिखा हुआ है वीडियो डॉर डाउनलोडिंग यूट्यूब। तो गाइस यहाँ पे यूट्यूब का वीडियो डायरेक्ट इस पे डाउनलोड हो जाएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। और गाइस अगर चैनल पर नए होइएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। और गाइस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसा लगा। और गाइस हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए गाइस मिलते हैं ऐसे एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए आप एंजॉय करिए। बाय बाय।